देख लो भाई, ये दिल्ली के हाल है। हर जगह आपको कूड़ा दिख जाएगा ये, देखिए। तो भाई पूरे रास्ते पड़ा हुआ है कूड़ा तो। पूरा रास्ता। देख सकते हैं भाई लोग आप कि कैसे लोग अपना कूड़ा फेंक देते हैं सड़कों पर। आस पास का उन्हें सब यहीं फेंक देते हैं। और ये देखिए